अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी दोस्तों, क्या हाल हैं? तबीयत से ठीक है? उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। ये हमारे सामने है 10 HP का ये मोनोब्लॉक पंप है, ये आप देख सकते हैं। और इसको अब ले जा रहे हैं फ़िटिंग के लिए। तो इसकी फ़िटिंग करते हैं, फिर आपको इसका पानी भी चेक करवाएंगे। ये मोटर जापानी है और इसमें आर्टिफिशियल करके पंखा लगाया गया है। तो माशाल्लाह ये चेक करें, ये पानी का प्रेशर है। ये 5 इंच का डिलीवरी पाइप है इसका। तो 10 HP की मोटर है और ये 10 सोलर पैनल्स पे लगाई है। तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट है इसका। पानी आपके सामने है, बहुत ज़बरदस्त चल रही है। तो किसी भी किस्म के सोलर इंस्टॉलेशन के लिए, मोटर वाइंडिंग के लिए, VFD सेटिंग एंड रिपेयरिंग के लिए अल्फ्रीद इलेक्ट्रिक एंड सोलर सिस्टम की खिदमात हासिल करना ना भूलिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो जो दोस्त चैनल पर न्यू हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे फेसबुक पेज भी अगर आप देख रहे हैं या हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो इस चैनल को और इस पेज को लाइक, फॉलो, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।